क्या आप जानते हैं भारत में पहले के टाइम पर कुछ इस तरह लंबी नाक वाले ट्रक और बसें चलती थी, लेकिन आज के टाइम पर सिर्फ ऐसे ट्रक बनाए जा रहे हैं जो आगे से बिल्कुल फ्लैट होते हैं। यहाँ तक कि भारत में जो बसें चलती है वो भी बिना नाक के बनी होती है। तो आखिर आज के टाइम पर लंबी नाक वाले ट्रक क्यों नहीं चलते, चलिए जानते हैं। दोस्तों, आज के टाइम पर इतने लंबे लंबे ट्रक आते हैं जिसका एक टायर आप हवा में उठा दोगे तो भी ये बैलेंस कर लेगा। ये जो बस और ट्रक आगे से बिल्कुल प्लेन होते हैं, इनमें सबसे ज्यादा खतरा ड्राइवर को होता है, क्योंकि जब भी इनकी टक्कर होती है तो ड्राइवर का कैबिन आगे होने की वजह से सबसे पहले टकराता है, और तो ये पीछे से भी सुरक्षित नहीं होते। लेकिन फिर भी कंपनी इस तरह के ट्रक ही क्यों बनाती है? तो दोस्तों, भारत में ट्रकों को 18 मीटर से लंबा नहीं बना सकते, इसीलिए अगर इसके आगे नाक लगा देंगे तो पीछे सामान रखने की जगह और भी कम हो